एक दिन जंगल के पास एक बहुत बड़ा एक्स्ट्रा लार्ज इंसान जैसे चलने वाला तोता रहता था। सब आसी डरता क्योंकि वो अंस बहुत बड़ा था, पर अंदर से वो बहुत नर्म दिल था। एक छोटी सी लड़की मीरा एक बार रोटी हुई जंगल में खो गई। जायंट तोता ने धीरे से उसके आंसू पोंछे और बोला, मैं बड़ा हूँ पर मेरा दिल तुम्हारे दोस्तों जैसा है। उसने मीरा को अपने कंधे पर बिठाया, घर पहुंचाया और हमेशा रक्षा करने का वादा किया। ऑस्टिन सबको सामा जय जाया, पेड़ लोग हमेशा डरा ना हिया। कभी कभी सबसे ज्यादा प्यारे होते हैं।